Hello students, a very very warm welcome and a very very happy Christmas to all of the students wherever they are watching this video. So on this Christmas we have got a good present for you. There were a lot of videos on the Math on Go channel which were this particular category, solve under 10 seconds. So we are continuing that series today and I'll show you that even if you have not practiced to a very high level, how can you still solve a question within 10 seconds. And tonight chapter is matrices and determinants, specifically determinants. So determinant एक ऐसा topic है जो paper में फोड़-फोड़ मचा के आ सकते हो आप लोग बहुत limited मेहनत के. अगर आपको determinant नहीं भी आता है तब भी आप paper में जाके 10 second के अंदर सवाल solve कर सकते हो. And this applies to everything guys, not just JEE mains but WBJ, VT examination, MHCT examination, all examinations that you will take. Determinant is one such topic where you can score really really well. ठीक है, चलो आज के सेक्शन में देखते हैं फिर under 10 seconds how do you are going to solve a problem in matrices and determinants. Alright guys, so let us see this particular question which says कि determinant of this particular thing is equal to px minus 12, then you were supposed to find the value of p. This is the question that has been asked. So one of the methods of solving which we guys would generally solve is to solve this determinant. ठीक है, x की बहुत बड़ी सी टर्म आएगी लेफ्ट हैंड साइड पे एंड देन वील इक्वेट इट टू द राइट हैंड साइड एंड देन फिगर आउट द कोफिशिएंट ऑफ x. बट दीज टाइप ऑफ क्वेश्चंस कैन बी वेरी वेरी क्विकली सॉल्व बाय डूइंग अ वेरी सिंपलिस्टिक थिंग. ठीक है, आपको कुछ नहीं करना है. यहां पर नोटिस करो पी एक्स माइनस 12 लिखा है. सो p की वैल्यू के लिए x की जरूरत है? नो, यू डू नॉट रिक्वायर x, राइट? सो व्हाट यू गाइस कुड हैव डन हियर इज that just substitute x equal to 1. Simple on both sides. But remember that you have to do that on both sides. Sir, how can we do that? ये कैसे पता चला हमें? देखो, जब हमें दो sides equal दे दी गई हैं, that both the sides are equal, that means this converts into an identity. ये किसमें बन गया? Identity. What do you mean by identity? That means it is true for every value of x. And if it is true for every value of x, that means we can go forward and put any value of x and that will give this the answer. कई कई केसेस में आपको जो क्वेश्चन आएंगे उसमें हो सकता है x इक्वल टू जीरो से भी सॉल्व हो. इस केस में x इक्वल टू जीरो से सॉल्व नहीं होगा. क्यों? क्योंकि p की वैल्यू चाहिए. अगर मैं x को जीरो डाल दूंगा तो वो p को जीरो कर देगा. सो अगर आप यहां पर देखो x को वन डालते तो ये कितना बनता? टू टू जीरो. ये क्या बन जाता? x को हमें वन डाला. वन देखो कितना ज्यादा आसान कर रहा है ये क्वेश्चन. अब लग रहा है कि यार ये तो सब वी एक्चुअली सेव्ड अ लॉट ऑफ कैलकुलेशन. ये दोनों टर्म्स क्या हो गई? सॉरी, ये माइनस वन आएगा यार. ठीक है, ये माइनस वन. तो आप देखो अगर तो ये हुआ माइनस वन, ये क्या हो गया? थ्री जीरो. ये कितना हो जाएगा? वन टू और थ्री, दैट इज सिक्स. दिस इज वन एंड दिस इज आल्सो वन. बस इस डिटरमिनेंट को सॉल्व करना है. ठीक है, और ये क्या हो जाएगा? पी माइनस 12. दिस विल गिव यू द वैल्यू ऑफ पी. खत्म, क्वेश्चन ओवर गाइज. पी माइनस 12. This is how simple this question was to solve if this question comes in the exam. X को one डालो, p की value निकालो, question ही खत्म हो गया. You killed the question guys. Can you see that how easy it is? लगा ये सवाल की किसी भी angle से tough था. देखा जाए if you have solved it, ये calculative question में count होता. Calculative question की वजह से इसको solve करने में आपको minimum 90 seconds लगते हैं अगर इसको solve करने बैठोगे. But just put the value of x equal to 1. This is the determinant. Now you guys can just go around and simply do the calculation. Isn't it guys? Simplistic. Chalo. Aur question dekhte hain. Next question of determinant, which is very popular category, is the summation in determinant. That there will be summation sign and how do you solve it. Yahan diya hua tha, dekho. Delta r. That means on summation will be done, is done on variable r. And r is in the first row. सॉरी फर्स्ट कॉलम. अब इस टाइप के सवाल को कैसे सॉल्व करते हैं वो देखो. हमें निकालना क्या है? वी हैव टू फाइंड समीशन आर इक्वल टू वन टू एन डेल्टा आर, राइट? दीज थिंग्स कैन बी सिंप्लीफाइड अगेन बाय द ट्रिक मेथड गाइस. सम ऑफ यू माइट हैव थॉट इट करेक्टली एज वेल बिकॉज सम ऑफ यू आर फ्रॉम द क्रैश कोर्स बैच व्हिच वी गाइस हैव डिस्कस्ड. ब्रिलियंट गाइस. सो एन क्या हो जाता है यहां पर? एन को रख देते हैं हम लोग वन. एन को वन रख दोगे तो देखा जाए आर की भी वैल्यू कितनी हो गई? वन. बिकॉज समीशन कितनी बार होगा? दैट मीन समीशन रन्स ओनली वन्स.
That is what we guys are targeting. It runs only once. So if it runs only once, that means हमें delta 1 निकालना है. Delta 1 किस पे? जब r की value 1 है और n की value 1 है. तो अगर तुम notice करोगे, तो यार ये वाली value 0, ये वाली value 0, ये वाली value 0, that means delta 1 तो कितना आ रहा है? 0. So अगर मुझे r equal to 1 और n equal to 1 पे put करने पे answer कितना मिल रहा है? 0. So that means which option will give you 0 as the answer will be the answer. C is the answer. Question over. That's it, guys. Again, a 10 second problem. Again, a 10 second problem. Aaya maza dekhe. Aaj ki main 5 hi question lene wala. Simple 5 questions that I'm going to take. But it is going to drastically open your window of opportunity for determinants topic. And determinant is one such topic which is full of tricks. बहुत सारे मैथ्स में चैप्टर्स ऐसे हैं जहां पर ट्रिक्स लगाओगे तो उल्टा टाइम ज्यादा कंज्यूम होता है. डिटरमिनेंट इज वन सच टॉपिक वेयर यू कैन जस्ट गो ऑन एंड कीप ऑन अप्लाइंग ट्रिक्स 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 इन एवरी टाइम. नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन, ये अगेन पैटर्न है जो आपको जेई मेन्स और किसी भी एंट्रेंस एग्जाम में मिलता है, दैट ट्रिग्नोमेट्री इज क्लब्ड विद योर डिटरमिनेंट. ये क्या कहता है? इफ एबीसी इज अ ट्राइंगल विच इज गिवन इन दिस पर्टिकुलर फॉर्मेट इज इक्वल टू जीरो, then if you find the value of sin square a, sin square b, sin square c, जिसमें a, b और c यहां पर शायद नहीं दिया, but मैं बोल देता हूं कि जो small a, b और c है, they are sides of triangle. ठीक है, ये क्या बना दिए हमने? Sides of triangle, these are given. So capital A, capital B and capital C are angles of the triangle. This is what is given. ठीक है, अगर हमें मान लो ऐसा कुछ given था, तो जब भी triangle की बात आएगी, whenever you have a triangle in place, ठीक है, तो ट्राइंगल के लिए हमेशा क्या याद रखना है, दिमाग में घंटी बजनी चाहिए, दैट इट कुड बी इक्विलेटरल ट्राइंगल. बिकॉज इक्विलेटरल ट्राइंगल में हमें कुछ भी सॉल्व नहीं करना पड़ता है, बिकॉज इक्विलेटरल ट्राइंगल आते ही क्वेश्चन फिनिश्ड. इट्स एज सिंपल एज दैट. सो अगर इक्विलेटरल ट्राइंगल, बिकॉज इट इज नॉट सेड कि ये इक्विलेटरल नहीं हो सकता है. बहुत सारे बच्चे सोचते हैं कि सर इक्विलेटरल कैसे हो गया? यार ये मना तो कहीं भी नहीं करा ना कि इक्विलेटरल ट्राइंगल नहीं हो सकता है. So let's see, if I say it is equilateral triangle, then what will happen? That means A is equal to B is equal to C. Mera jo determinant mujhe diya hua hai, 1, 1, 1, A, C, B, B, C, B, A, C. Ye agar in value ko dalne pe, A equal to B equal to C gives you 0 only, right? 0 de raha hai, iska matlab A equal to B equal to C iska ek solution hai. और अगर एक सॉल्यूशन है, दैट मींस इक्विलेटरल ट्राइंगल कैन बी फॉर्म्ड यूजिंग द इंफॉर्मेशन व्हिच इज गिवन इन द क्वेश्चन. खत्म, क्वेश्चन ओवर. सो दैट मींस कैपिटल ए इक्वल टू कैपिटल बी इक्वल टू कैपिटल सी, ऑल थ्री एंगल्स आर इक्वल, इक्वल टू 60 डिग्री. दैट मींस साइन 60 यू गाइस नो इज रूट 3/2. अगर मैं स्क्वेयर कर देता हूं तो बस खत्म यार क्वेश्चन. फिर से इफ यू गाइस हैव नोटिस्ड, एंड दिस इज नथिंग बट मल्टीप्लाइड बाय 3 टाइम्स 9/4, where is 9/4? This is the answer. Again, you reduce the question to 10 second problem. This is how beautiful maths could be if you done it the correct way. ठीक है, मजा आ रहा है, समझ में आ रहा है, लग रहा है अरे सर ये तो हमने सोचा ही नहीं, बहुत सारे बच्चों ने शायद, है ना. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ये शायद जेई मेन्स का ही डायरेक्ट क्वेश्चन है. अगला क्वेश्चन भी जेई मेन्स का ही होगा. बहुत सारे बच्चों को डाउट होता है सर ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं क्या जेई मेन्स में? यस, दिस इज जेई मेन्स. नेक्स्ट क्वेश्चन इज ऑल्सो जेई मेन्स. फिर से बहुत लंबी सी कुछ कैलकुलेशन है. यहां पर हमें क्या निकालना है? वी हैव टू फाइंड द वैल्यू ऑफ के. इसमें और कौन कौन पैरामीटर्स हैं? अब अगर आप बात करते हैं, हु ऑल आर द पैरामीटर्स हेयर, पैरामीटर्स कॉन्स्टेंट्स कौन कौन है यहां पर अगर हम नोटिस करें, तो आपके पास यहां पर ए है, बी है और सी है. ठीक है, ए बी और सी भी है. हमें किसकी वैल्यू निकालनी है? वी हैव टू फाइंड द वैल्यू ऑफ के. When these kind of questions are given to you, then you should substitute some value of A, B and C. अगर देखो मैं A, B और C में से कोई value zero डाल देता हूं, that is not valid. Why? Because K zero हो जाएगा, मतलब right hand side zero हो जाएगी, we will not be able to find the value of K. So that means I can take A, B, C all equal to 1. किसी ने मना थोड़ा ना कराया मुझे. कहीं भी लिखा है that A, B and C cannot be equal. No, it is not mentioned anywhere. So we can assume that A, B and C are equal because again it is an identity in terms of A, B and C. LHS and RHS will always be equal for every value of A, B and C. And hence, again, jackpot. Dekha jaye question kitna lengthy lag raha tha dekhne mein.
अब ये उतना ही लॉलीपॉप क्वेश्चन बन गया, ये बस तुम्हें क्या करना है, वन वन दिस इज वन टू वन, वन वन टू, और यहां से एक वैल्यू आ गई इक्वल टू के, खत्म, क्वेश्चन ओवर। अगेन दिस क्वेश्चन वी जस्ट क्रैक्ड इन 10 सेकेंड, एंड दिस इज हाउ, बहुत कई के बार हमें लगता है कि सर टॉपर इतनी जल्दी सॉल्व कैसे कर लेते हैं, हमसे तो नहीं हो रहे यार, वो सॉल्व नहीं कर रहे हैं इसको, उनके पास पता है उनको कि यार मैं इसको ओरली कर सकता हूं। सो इफ यू गाइस नोटिस दिस, दिस क्वेश्चन कुड बी डन ओरली ऑल्सो, इजंट इट? ओरली नहीं तो इस स्टेप के बाद तो ओरली हो जाएगा, ये तो सिर्फ नॉर्मल है। अगर तुम इसमें डिटरमिनेंट्स की प्रॉपर्टीज भी मत लगाने बैठ जाना, सिंपल लो, उठाओ सॉल्व करो, आगे बढ़ जाओ, क्वेश्चन सॉल्व, या फिर हद एक कॉलम को जीरो बना लो, बट दिस इज हाउ डिटरमिनेंट्स क्वेश्चन कैन बी सॉल्व। एक और क्वेश्चन देखें आज के लिए, ओके दिस क्वेश्चन केम अगेन इन जेई मेंस, लंबा चौड़ा क्वेश्चन है, बहुत लंबा क्वेश्चन है, देखते ही डर लगता है पहली बात तो पेपर में। हमें एक और डरावनी चीज का दे रखी है सर, fn, fn का कुछ फंक्शन के फॉर्म में दे रखा है, fn इज इक्वल टू अल्फा रेस टू पावर n प्लस बीटा रेस टू पावर n, कुछ और फंक्शन के फॉर्म में दिया हुआ है, फिर दिया हुआ है दिस इज इक्वल टू डा, बहुत बड़ी चीज, पर हमें तो पता है क्या, दिस इज इक्वल टू दिस, दैट मीन इट इज ट्रू फॉर एवरी वैल्यू ऑफ एल्फा एंड बीटा। We will again go back and try the substitution approach. What is the substitution approach? क्या वैल्यू पुट करें अल्फा की? अब नोटिस करो अल्फा को वन पुट नहीं कर सकते, बिकॉज इफ यू पुट वन देन आर एच एस विल बिकम जीरो एंड देन यू विल नॉट बी एबल टू फाइंड द वैल्यू ऑफ के। सो अल्फा को एक और अच्छी पॉइंट होता है माइनस वन, क्यों माइनस वन ले लोगे तो ये क्या बन जाएगा, टू बन जाएगा, विच वी कैन सॉल्व। और बीटा अगर वन नहीं ले सकते तो सिंपलेस्ट वैल्यू क्या ले लोगे, जीरो ले सकते हैं क्या? देखो यस, बट यहां दे रखा था एल्फा एंड बीटा आर नॉट इक्वल टू जीरो, तो इसलिए अब की बार हम क्या ले लेते हैं, टू। सो एल्फा माइनस वन एंड यू कैन एज्यूम बीटा टू बी टू, बिकॉज एल्फा बीटा वर गिवन नॉट इक्वल टू जीरो, इक्वल टू जीरो दे रखे होते तो हम क्या करते, दोनों को जीरो डाल सकते थे, नहीं दोनों को जीरो नहीं डाल सकते, नहीं तो ये टर्म भी जीरो हो जाती, किसी एक को जीरो ले लेते, एक को माइनस वन ले लेते, और ज्यादा आसान हो जाता। अब फिर से देखो क्वेश्चन सॉल्व हो गया, हाउ यू गाइज विल जस्ट सॉल्व नाउ, अब तो सिंपल है, अगर तुमने ये वैल्यू फिगर आउट कर ली है so this becomes minus 1 raised to power n plus 2 raised to power n, so now you just can just go on and find f1, f1 kya ho gaya, n ki value 1 put karni hai yahan par to aa gaya 1, f2 kitna hoga yahan par n ki value 2 put karoge 2 square plus 1 5, similarly f3 kahan tak nikalni hai hame, f4 tak hi to nikalni hai, theek hai, to f3 kitna ho jayega yahan par, ye to minus 1 ho jayega aur ye kitna ho jayega 8, ye aa gaya 7, aur f4, f4 kitna hoga, ye ho jayega plus 1 aur ye ho jayega 16 17। बस अब तुम्हें करना क्या है, इसका मतलब जहां जहां डिटरमिनेंट की वैल्यू थी वहां पर ये वैल्यूज सब्स्टिट्यूट कर दो, 3, 1 प्लस एफ वन दैट इज 2, 1 प्लस एफ टू दैट इज 6, क्योंकि 5 प्लस 1 है, फिर यहां क्या आ रहा है 1 प्लस एफ वन दैट इज 2, 6, अब तो पैटर्न है ना, एफ वन फिर एफ टू, ये क्रॉस पैटर्न आ रहे हैं यहां, और यहां पर ये वाला पैटर्न यहां, ये वाला पैटर्न यहां, ऐसे पैटर्न बनता है डिटरमिनेंट में फिर से, तो आपको 1 प्लस एफ थ्री, 1 प्लस एफ थ्री बिकम्स 8, then this will be 6, this will be 8, और एक क्या आएगा f4 कितना आ रहा था 17 and plus 1 that is 18, और यहां से क्या आ गया k times, यहां पर देखो क्या बन जाएगा 1 minus alpha, 1 minus alpha कितना हो गया 2, 2 square is 4, ठीक है, 1 minus beta, 1 minus beta कितना हो गया 1, which is square, 1 ही हो गया, और alpha minus beta देखो कितना हो गया minus 1, minus 2, minus 3 हो गया, 3 का square which is 9। अगेन यू जस्ट नीड टू नाउ सॉल्व दिस पर्टिकुलर थिंग, अब की बार हो सकता है ये 10 नहीं 20 सेकेंड ले ले सवाल, बट यार बहुत सारी जो मेहनत दिख रही थी खत्म हो गई क्वेश्चन में, इजंट इट गाइस? सो दिस इज हाउ यू कैन एक्चुअली गो ऑन एंड मेक थिंग्स इजियर फॉर यू इफ यू गाइस नो हाउ टू अटेम्प्ट अ मैथमेटिक्स प्रॉब्लम, एंड दीज काइंड ऑफ ट्रिक्स आर गोइंग टू डेफिनेटली हेल्प यू इन इंप्रूविंग योर स्कोर। मतलब दिस क्वेश्चन आई गेस केम इन, चेक करना, ये शायद 2014 का क्वेश्चन था, ठीक है, अभी इस पर आता हूं, ये वाला 2013 का क्वेश्चन था, ठीक है, और ये जो पुराने क्वेश्चन ये मैं दिखा रहा था, बिलीव मी गाइस दीज आर रिलेवेंट क्वेश्चन, ये आ सकते हैं आपके जेई मेंस में, ऐसा कुछ नहीं है कि जेई मेंस में आएंगे नहीं, इससे मिलता जुलता डिटर्मिनेंट ये जो सबमिशन वाला होता है ये जेई मेंस में आता है, हर बार आता है कुछ ना कुछ ऐसा टाइप का, ठीक है, एग्जैक्ट ये नहीं आया होगा तो कोई मिलता जुलता आ जाएगा, इस टाइप के पैटर्न के भी क्वेश्चन आते हैं पी वाले। तो यार अगर आपको ये सिंपल ट्रिक समझ में आई हो तो नाउ यू गाइस कैन अंडरस्टैंड कि डिटरमिनेंट से एक क्वेश्चन जरूर आना है जेई मेंस में, नाउ यू हैव गॉट योर 4 मार्क्स स्ट्रेट अवे इन द एग्जामिनेशन हॉल, ठीक है, अच्छा लगा बच्चों? सो अच्छा लगा तो प्लीज डू लाइक द बटन,
बटन जो है वो लाइक का और सब्सक्राइब कर लो चैनल को अगर अगर आपने सब्सक्राइब नहीं करा है. वन मोर इंपॉर्टेंट थिंग, आई होप ऑल ऑफ यू हैव सब्सक्राइब फॉर AYJR. ऑल ऑफ यू इनफैक्ट आर यू जेई रेडी. सो आर यू जेई रेडी के लिए आप रेडी हैं. 28 December इज द डेट. प्लीज गो आउट एंड रजिस्टर योर सेल्फ. स्लॉट का कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप कोई से भी स्लॉट में पेपर दे सकते हैं 9:30 या 2:30 के स्लॉट में. स्लॉट की आपको बुकिंग नहीं करनी है. चले एंड दीज आर सम अदर वीडियोज विच यू गाइज कैन गो एंड चेक ऑन दी मैथनगो चैनल. आई हैव मेड अ इनवर्स ट्रिगो शॉर्टकट्स. आई हैव ऑलरेडी मेड ट्रिग्नोमेट्री इन 10 सेकेंड शॉर्टकट्स. आई हैव मेड क्वाड्रेटिक शॉर्टकट्स. गो आउट चेक देम. आपको दिखेगा यार ये तो सर ने कमाल कर दिया, चार नंबर यहां आ गए, चार पॉसिबल चार नंबर यहां पर आ गए, क्योंकि ये अभी भी टफ होता है, और यहां पर भी सर चार नंबर आ गए. तो मैंने आज की क्लास में तुम्हें 16 मार्क्स का एक्चुअल में ट्रिक्स दे दिए, चार डिटर्मिनेंट के और तीन ये और पड़े हैं. प्लीज गो आउट वॉच देम. दिस इज गोइंग टू इमेंसली बेनिफिट यू फॉर योर एनी एंट्रेंस एग्जामिनेशन. ऑलराइट गाइस, एंड मेक श्योर यू रजिस्टर योरसेल्फ फॉर AYJR. आई विल सी यू ऑन 28 ऑन द बिगेस्ट ओपन टेस्ट ऑफ द कंट्री. God bless. Bye-bye.